और दोस्तों यहाँ पे जो टोयोटा इको है उसका आज मैंने बोनेट बनाया। बोनेट एक्सीडेंट हो गया था और उसको मैंने वापस रीपेंट कर दिया हुआ है। अब बहुत ज़बरदस्त लग रहा है। ये फ्रंट वाला एरिया जो पूरा ये डैमेज हो चुका था और इसको मैंने रिपेयर किया और आफ्टर रिपेयरिंग इसको रीपेंट कर दिया हुआ है माशाल्लाह। अब बिल्कुल पता भी नहीं चल रहा है। और ये गाड़ी है हॉट बर्गर वालों की, जो अमारात में दुबई में है। उन लोगों को तो मालूम है हॉट बर्गर क्या है। ये उन लोगों की गाड़ी है, बहुत ज़बरदस्त इनके बर्गर का टेस्ट है, ज़बरदस्त बर्गर है, खाने में बहुत ही मज़ा करता है। और बाकी ये इनकी गाड़ी है, मैं आपको इनका लोगो भी दिखाता हूँ। तो जी दोस्तों, यहाँ पे लगा हुआ है इसका हॉट बर्गर का लोगो, आप देख सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का इनका बर्गर होता है। हॉट बर्गर है ना, गर्म तो होगा और बहुत अच्छा टेस्ट भी रहता है। यह है गाड़ी हॉट बर्गर वालों की और आज इसको मैंने तैयार किया है माशाल्लाह। देखें बहुत ज़बरदस्त है। और ऐसी मज़ीद वीडियो देखने के लिए मेरा यूट्यूब चैनल आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं लेकर